हेलो। अगर आप भी ब्लॉग या बोलने वाला वीडियो बनाते हैं और आपके पास अच्छी क्वालिटी की माइक नहीं है और आपकी आवाज़ जो है बिल्कुल बेकार आती है, तो आपको इस वीडियो में मैं बताऊँगा कि आप अच्छी क्वालिटी में आप अपने ऑडियो को, अपने आवाज़ को एनहांस कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको कैपकट को यहाँ पे ऑन कर लेना, आपको उस क्लिप पर टैप करना है और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको 3 इफ़ेक्ट के बारे में बताऊँगा, इसको टूल भी बोल सकते हैं। इस पर आप तीनों टूल्स की मदद से आप अपने ऑडियो को एनहांस कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे रिड्यूस नॉइज़ पर आपको टैप करना है, उसके बाद इसको यहाँ पे ऑन कर देना है, ठीक है? ओके कर देना है, ठीक है? आप और यहाँ पे दोस्तों दूसरा जो है एनहांस वॉइस, इस पर आपको टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा-सा प्रोसेस लेगा, ठीक है? उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे ये प्रोसेस 100% कंप्लीट होने के बाद आपको ऑडियो पर अपने इफ़ेक्ट अप्लाई करना है। उसमें से बहुत सारे इफ़ेक्ट आपको मिलेंगे। इफ़ेक्ट अप्लाई करने पर आपकी जो क्वालिटी है ऑडियो की वो अच्छा लगे, वो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे वेट करते हैं 100% तक, यहाँ पे हो जाने देते हैं। यहाँ पे दोस्तों 100% हो चुका। अब यहाँ पे 100% होने के बाद ही आप ऑडियो इफ़ेक्ट लगा सकेंगे। इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पे दोस्तों बहुत सारी यहाँ पे इफ़ेक्ट आपको लगेंगे। तो यहाँ पे मैं ऑडियो को सुना देता हूँ कि किस टाइप से ये है, ठीक है? हेलो, अगर आप इस इमेज ठीक इस यहाँ पे देख सकते हैं इस टाइप से यहाँ आवाज़ निकला। अब माइक इको पे आप टैप करेंगे। हेलो, अगर आप इस इमेज तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से ऑडियो चेंज हो जा रहा है। यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे देख सकेंगे ऑडियो इफेक्ट है, ठीक है? आपके ऑडियो पे जो यहाँ पे मैच करेगा, जो अच्छा लगेगा वो यहाँ पे अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है? उसके बाद ओके कर देना, ऑटोमेटिक यहाँ अप्लाई हो जाएगा और आप सिंपल तरीके से आप बिना माइक के आप अपने ऑडियो को एनहांस कर सकते हैं।